दोस्तों आज हम ब्लॉग शूट करने जा ही रहे थे। किसी बंदे ने इस चिड़िया को घायल कर दिया था। इसको बहुत ज़ोर से लगा था और उसका ब्लड भी निकला। दीदी ने आके यहाँ पे उसको सुई धागा लगा दिया है ताकि उसका ब्लड ना निकले और अच्छे से रुई से हम लोग साफ़ कर चुके हैं यहाँ पे। और यहाँ पर अच्छा साफ़ किया जा ही रहा है और उसके विंग में साइड में लगा था। अब यहाँ पर हल्दी हम लोग लगाएंगे इसके ऊपर जाके इसको इन्फेक्शन ना हो। और यहाँ पर हल्दी अच्छी तरह से लगा देने के बाद फिर हम साइड में विंग में लगा देंगे ताकि उसको इन्फेक्शन ना हो और अच्छा से उसका इलाज हो। विंग में लगाने के बाद हमने इसको छोड़ दिया। ये उड़ गए। उड़ने के बाद ये फिर वापस आ गए। कृपया करके चिड़िया को ना मारे, इसे भी जीने का हक है।